ये वादी खरार में बैगन लगे हुए हैं, बैगन के दरख्त हैं ये। और ये लाल मिर्चें, ये भी बैगन है। ये बैगन नज़र आ रहे हैं आपको। अब बैगन से आगे लाल मिर्च। माशाल्लाह, ये देखिए मिर्च लगे लगे लाल हो गई है, उसको तोड़ा नहीं है। थोड़ा नहीं। और ये टमाटर का दरख्त भी लगा हुआ है इसके साथ में। चलो, मिर्च ज़ाया हो गई। ज़ाया नहीं हुई है। ये नहीं बिकेगी, सूखी हुई बिकेगी। कहीं सूखा चलता है, कहीं कच्चा चलता है।